अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल फूड किचन 92। मैं हूं मेरी रुकैया और आज हम बनाने जा रहे हैं मेरी पर्सनल फेवरेट डिश जो बहुत डिलीशियस और यम होती है, बटर चिकन। जी हाँ, अगर आप इसे एक बार ट्राई करेंगे ना तो पक्का कह रही हूँ आप इसे बार बार बनाएंगे, इतना डिलीशियस होता है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर हिट कर दें। यहाँ पर हमने लिया है 1.25 किलो चिकन जो रोस्टेड चिकन है, और इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी कि मैंने इसे किस तरह से रोस्ट किया है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिए। ये देखिए, यहाँ पर हमने 5 टमाटर लिए हैं और 4 हरी मिर्चें ली हैं। टमाटर को बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है और प्याज को भी हम बड़े बड़े पीसेस में काट लेंगे। 3 मीडियम साइज़ की प्याज है। यहाँ पर हमने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, 7 लौंग ली है, 15 काली मिर्च ली है साबुत और 7 हरी इलायची। 100 ग्राम हमने लिया है फ्रेश क्रीम। यहाँ पर हमने 2 टीस्पून नॉर्मल मिर्च ली है, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च मिला ली है जिससे हमारी ग्रेवी का रंग बहुत अच्छा आए। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप फूड कलर इसमें ऐड कर लें। यहाँ पर हमने 1 टीस्पून कसूरी मेथी ली है और 1 टीस्पून हमने यहाँ पर नमक लिया है। नमक हमने कम इसलिए लिया है क्योंकि रोस्टेड में पहले ही से नमक था, तो इसलिए ग्रेवी में हम कम नमक डालेंगे। और 2 टीस्पून हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें 2 टेबल स्पून हमने बटर डाल दिया है। बटर को हम मेल्ट होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे दालचीनी और ये लौंग और इलायची, काली मिर्च को, इलायची को हम थोड़ा सा मुंह खोल देंगे उसका, जिससे उसके दाने बाहर आ जाएं, और उसमें हम बटर में डाल देंगे जिससे उसका अरोमा बहुत अच्छा आएगा, बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। ये देखिए, और इसको हम एक हाथ चलाने के बाद इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे। ये देखिए, प्याज को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको इतना भूनेंगे कि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, और इसके बाद प्याज हमारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है, इसका कलर भी बदल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर जो हमने बड़े बड़े साइज़ में काटा था, और हरी मिर्चें, 4 हरी मिर्च है ये। इसको मैंने प्याज को और टमाटर को इतने बड़े बड़े साइज़ में इसलिए काटा है क्योंकि हम इसको पेस्ट बनाएंगे। मतलब ये मसाला भुनने के बाद हम इसे अच्छी तरह से ठंडा करेंगे। याद रखिए, इसे अच्छी तरह से ठंडा करने के बाद ही हम इसको पीसेंगे, इसलिए मैं अभी से आपको बता रही हूँ। ये देखिए, अच्छी तरह से ये भुन गया है। और सॉरी, मैं काजू दिखाना भूल गई थी। आपको इसमें 1 कटोरी जितना काजू डालना है और वो स्किप ना करें, इससे ही इसका टेस्ट आता है बटर चिकन का जो बहुत ही डिलीशियस होता है। काजू ज़रूर डालें 1 कटोरी और इसे अच्छी तरह से भून लें। ये देखिए, और हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च। ये देखिए, मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च इसलिए डाली है क्योंकि मैं इसे कोई दूसरे कलर ऐड नहीं करना चाहती थी। मतलब अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप उसमें फूड कलर ऐड करें। और मैंने नमक भी इसमें डाल दिया है और इसे एक हाथ चला लेंगे हम। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। ये देखिए, इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा, जिससे हमारा टमाटर सॉफ्ट हो जाए। और ध्यान रखिए आप कि जब हमारा मसाला अच्छी तरह से भून जाएगा, बस ये भूनने के बाद हम इसको पेस्ट बना लेंगे। मतलब इसको हम ठंडा कर लेंगे। ये देखिए, ठंडा करने के बाद हम इसे पेस्ट बनाएंगे। आप एहतियात कीजिए। उसके बाद हम इस ग्रेवी को छानेंगे, इस पेस्ट को छानेंगे। उसी में देखिए, ये देखिए, जिस कढ़ाई में हमारा मसाला था उसी कढ़ाई में मैंने बटर डाल दिया है और वो मसाला हमने पीस दिया है। ये देखिए, और एक छन्ना लेंगे हम और उसमें हम ये मसाला डालेंगे। ये देखिए, और इसको हम अच्छी तरह से छान लेंगे कि जो इसके मोटे मोटे मसाले हैं जैसे दालचीनी, लौंग, इलायची, अगर ये नहीं पिसी है तो ये अलग हो जाए उस ग्रेवी से, क्योंकि ये मुर्ग मखनी है तो इसकी ग्रेवी जो है बहुत स्मूथ होनी चाहिए, बिल्कुल मक्खन जैसी। तो इस वजह से, और ये देखिए बहुत स्मूथ बना है। इसका इतना वेस्ट निकला है, यानी अगर हम इसमें ऐसे डाल देते तो उसकी स्मूथनेस नहीं रहती। तो छानने के बाद उसका सारा मसाला निकल गया जो एक्स्ट्रा था, और ये उबल गया है मसाला हमारा। अब हम इसमें डाल देंगे ये बटर चिकन, रोस्टेड चिकन। ये मसाला हमारा हल्का हल्का सा उबलने लगा था तो हमने इसमें चिकन डाल दिया। चिकन को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे
क्योंकि मसाला हमारा पहले से भुना हुआ था और रोस्टेड हमारा पहले से पका हुआ है। और ये देखिए हमने मिक्स कर लिया। अब हम इसमें डाल देंगे क्रीम। ये देखिए क्रीम अच्छे से हमने डाल दी है। मसाला हमारा पहले से भुना हुआ था क्योंकि हमने पीसने से पहले भून लिया था। उसके बाद हमने एक उबाल आने तक इसको उबाल दिया। उसके बाद मैंने चिकन डाल दिया। उसके बाद मैंने क्रीम डाल दिया। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हल्का सा हाथों से क्रश करने के बाद इसमें डाल दो। ये देखो और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए बहुत खूबसूरत और बहुत डिलीशियस होता है और कितना क्रीमी और स्मूथ इसकी ग्रेवी बनी है और रोस्टेड चिकन में बिल्कुल कवर हो गया है। और लाइटनिंग की वजह से आपको इसका कलर नहीं दिख रहा है। इसका कलर बहुत ही खूबसूरत आया है, बिल्कुल लाइट सा रेड कलर। इसमें और बटर मैंने डाल दिया है और गार्निशिंग के बाद मैं इसमें और बटर डालूंगी। मतलब ये बिल्कुल बटरी चिकन ही है, जाहिर सी बात है, तो इसमें बहुत बटर डलेगा। और अब मैं इसे कर लेती हूँ डिश आउट। गैस को कर देती हूँ ऑफ। ये देखिए हमारा बटर चिकन कितना ज़बरदस्त बना है। उसका रियल कलर ऐसे ही था, लाइटनिंग की वजह से आपको नहीं दिख रहा था। इसमें मैंने बहुत सारा बटर ऊपर रख दिया है और इसके ऊपर मैं क्रीम डाल दूंगी और बहुत डिलीशियस लग रहा है। आप इसे एक बार सच में ज़रूर मेरे कहने से ट्राई कीजिए। आपको कैसा लगता है फिर आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसा लगा है। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर हिट करें जिससे मेरी नई वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँचे। नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप ज़रूर चेक कर लीजिए।